शारीरिक तौर पर मजबूत होने के लिए कोई सपोर्ट चाहिए? क्या हम खुद मानसिक सपोर्ट के लिए किसी का सहारा चाहते हैं? नहीं, हमें किसी के भी कंधों की आवश्यकता नहीं है। सबसे पहले हमें खुद को ही अपने आप को इतना मजबूत मानना है कि हमें किसी भी परिस्थिति के लिए ये सोचना ना पड़े कि इस परिस्थिति को मैं कैसे डील करूं। हमारा प्रेजेंस ऑफ माइंड जो रहता है वो इंस्टेंटली किसी चीज को रिएक्ट करता है, एक्शन की रिएक्शन होती ही है। तो आपको शारीरिक तौर पे तो आप जिम जाएंगे, शारीरिक तौर पे आप कितने ही बलशाली होंगे, पर यदि आप मानसिक तौर पे मजबूत नहीं हैं तो उस वक्त कहीं न कहीं आपकी शारीरिक ताकत आपको ऐसा लगेगा कि हाँ, मुझे यदि ऐसा कहा गया होता, यदि मैंने ऐसा एक्सेप्ट किया होता तो आज स्थिति और होती। तो बस इन्हीं सब चीजों से उठने के लिए कि हम बहुत सशक्त हैं, बहुत मजबूत हैं, शारीरिक मानसिक दोनों तौर पे मैं बहुत मजबूत हूं और मैं संपूर्ण हूं, मुझे किसी की इस प्रकार के सहयोग की आवश्यकता नहीं है, यही आपको बताना है। अभी आप सब बैठे हैं, है ना? जैसे मेरा मानना है, आपका भी यही मानना होगा कि मेरी आवाज ही मेरी पहचान है। मानते हैं हम, है ना? तो ये मेरी जो आवाज है यही मेरा सबसे बड़ा आत्मरक्षण है। मानेंगे आप? मानेंगे? चलिए एक एग्जांपल से शुरू करते हैं। आप जितनी तेजी से बोल पाए, ए बोलिए, ए। इतनी धीरे से कुछ नहीं होगा। सड़क पे कितना ट्रैफिक है, क्या आपकी ये आवाज आपका आत्मरक्षण कर पाएगी? चलिए एक और बार फुल ताकत से बोलिए, ए, ए। और थोड़ा तेज, और थोड़ा तेज बोलो। आप खुल नहीं पा रहे हो। देखो, ये मेरा आपको पहले ये बताना इसलिए कि आप बताओ तो सही, मैं हूं, ए, ए। यस, है ना? यही आत्मरक्षण सबसे बड़ा है। ये आत्मरक्षण आपको इजीली सब जगह काम करेगा। ठीक है? आपको कोई बैक टच कर रहा है, हाथ लगा रहा है, ए, बस बहुत है। आपका ये जो ए बोलने का पंच था या ए बोलने पर आपके फेशियल एक्सप्रेशन, आपका आई कांटेक्ट, ये बताएगा आपके आत्मरक्षण के साथ में कि हाँ, मैं ये सहन नहीं करूंगी, अब बहुत हो चुका। और आपका ये रिएक्शन रहेगा आपको सुरक्षित करने के साथ में। आप जो बोलेंगे तो ऑब्वियसली सब लोग जानेंगे क्यों हुआ। और मुझे आत्मरक्षण जो सीखना है किसी से पहलवानी करके कि हाँ, मैंने आज ज्वाला के द्वारा जो ट्रेनिंग दी जाती है, 1 दिन 2 दिन 10 दिन या जैसी भी रिक्वायरमेंट रहती है, जैसे आप लोग अभी 1 घंटे में 3 घंटे में, उसके अलग अलग मॉड्यूल्स हैं। आपको उन मॉड्यूल्स के द्वारा इस प्रकार की विचित्र परिस्थितियों से कैसे हमें बच के निकल जाना, इस प्रकार की ट्रेनिंग दी जाती है। हमारा उद्देश्य यह नहीं है कि हम झांसी की रानी बन के लड़ झगड़ के पूरा फाइटिंग करके जाना है, नहीं। हमको उस विपरीत परिस्थिति से कैसे अपने आप बच के निकल जाना, ये ट्रिक्स है। पर प्रेजेंस ऑफ माइंड हमारा मजबूती इसलिए होना चाहिए कि हमको उसमें हम कितना भी ट्रेंड हो जाते हैं, बहुत हम सारी स्किल हम ले लेते हैं, उसके बाद भी क्या होता है, जब ऐसी कोई परिस्थिति आती है आपके सामने तो आपके मुंह से आवाज नहीं निकलती है। आप ऐसे कर, तो सबसे पहले जो हम ट्रेनिंग की शुरुआत करते हैं आपकी आवाज ही करते हैं, कारण कि ऐसी परिस्थिति आती है मुंह से आवाज ही नहीं निकलती है। आपको नंबर नहीं दिखेंगे, आप स्पीड डायल पे नंबर नहीं किसी का कर पाएंगी, आप फोन से निकालेंगी, अपना नंबर डायल करेंगी, किसी को बुलाएंगी, बहुत देर हो चुकी रहेगी जब तक चैन मैचिंग हो चुकी होगी। तो इसलिए मुझे किसी भी एक्शन का रिएक्शन सबसे पहले आवाज से करना है। ये आप हैं, समझ के ये बताओ। उसके बाद आपके नाखून है, आपका मोबाइल है, आपका बैग है, आपकी सैंडल है, ये सारी ही चीजें आपको अपने आप में, हाँ, मेरे पास सुरक्षा के बहुत सारे साधन हैं, मैं निकालूंगी, मिर्ची का पाउडर निकालूंगी, उसको खोलूंगी, तब तक तो बहुत कुछ हो चुका रहेगा। वो सारी चीजें बहुत देर कर चुकी होती हैं। इसलिए हमें हमारा आत्मरक्षण छोटी छोटी चीजों से और हमें अवेयरनेस के साथ में सीखना है, वो आपको इस मॉड्यूल्स में बताया जाता है।
एक्चुअली मेरा ये दायरा है चारों तरफ से, 1 फीट का मेरा दायरा है, इसमें कोई भी एंटर नहीं कर सकता है, वो फिर मेरे चाचा काका मामा ही क्यों न हो। ये मेरा दायरा है और इसको किसी ने क्रॉस ऑफ लाइन करी तो वो मेरे राइट्स हैं कि मैं उस पर बोलूंगी, मैं चुप नहीं रहूंगी। आप मदर को बोलिए, बेस्ट फ्रेंड को बोलिए, और आपको सहना नहीं है किसी भी चीज को। जनरली लड़कियों की आदत रहती है, कोई कमेंट पास हो, वो हंस रहा है या कुछ बात, ये जनरली एक टेंडेंसी रहती है। तो आप अपनी तरफ से पहले इस चीज की हामी तो नहीं भरते हैं, पर आपकी बॉडी लैंग्वेज वो कहती है कि हाँ इस चीज की सहमति है। बहुत लड़कियों की आदत रहती है जब बस ये ऐसा टल्ला करेंगी, और ये बिल्कुल भी ठीक नहीं। आपका देखने का तरीका गुस्से वाला नहीं चाहिए, क्या है ये आपका लुक होना चाहिए, न कि आपका सहमति वाला लुक होना चाहिए। आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपका लुक, ये दोनों ही चीजें बताती हैं कि हाँ जब आप चलते हैं तो किस प्रकार से कितना अवेयर है इस घेरे के लिए, वो आज आपको सीखना है। आपको सारी ट्रिक में इसलिए ये चीज कह रही हूँ, ये चीजें आपने सुनी होंगी, पर मेरा आपको यहाँ बैठे बैठे वो 1 या 2 बार बुलवाने का मेन उद्देश्य ये था कि आप आवाज तो खोलो। अभी आप इतनी सी आवाज खोलने में संकोच कर रहे हो, तो क्या आपके साथ कभी कुछ फैमिली में, कॉलेज में होगा तो आप बोलेंगे क्या? आपने फर्स्ट एक्शन का रिएक्शन पे ही आपने संकोच कर लिया, आपने उस एक्शन पे ही संकोच कर लिया, तो ये हमारी सबसे पहली सीढ़ी है। तो आज से ये बात तो हमने सीख ली, बाकी और मैंने उपाय आपको, अभी हमारे सर हैं, सर आपको ट्रिक्स आगे बताएंगे। तो हमें प्रतिकार जरूर करना है, वो प्रतिकार मेरी आंखों से हो, किसी भी प्रकार का हो, प्रतिकार करना है, हमें सहना नहीं है और हमें सहारे की आवश्यकता नहीं है। ये 2 मेन चीजें हम आपको बताते हैं। बाकी आपको पंचेस किस ट्रिक के लिए कैसे आपको ओपन आउट होना है, उन ट्रिक्स का इस्तेमाल कैसे करना है, कहाँ कहाँ कैसे हम उसको कर पाएंगे, अभी